छाती में कफ जमने के कारण आपको तेज खांसी की समस्या का सामना करना पड़ता है। यह दिक्कत अक्सर मौसम में बदलाव होने के कारण होता है। इस वीडियो में हम जानेंगे छाती में जमा कफ निकालने के उपायों के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप कफ निकालने के लिए गुनगुने पानी में पुदीने का तेल डालकर भाप ले सकते हैं। भाप लेने से छाती को गर्मी के साथ नमी भी मिलती है। इस तरह कफ भी पिघलता है और वह निकल जाता है। छाती में जमा कफ निकालने में गरारे करने से आपको मदद मिल सकती है। इससे गले की सूजन दूर होती है। साथ ही छाती में जमा कफ निकलने में भी मदद मिलती है। हल्के गुनगुने पानी में नमक डालकर आप गरारा कर सकते हैं। नींबू के रस की मदद से छाती में जमा कफ निकाल सकते हैं। आधा चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर खाएं। इससे छाती की सूजन भी दूर होती है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट दीजिए। छाती में जमा कफ निकालने के लिए आप अदरक और तुलसी की चाय भी पी सकते हैं। यह एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुणों से भरपूर होती है। दोस्तों, आप इन सभी तरीकों से अपने कफ को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।